हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय ब्रांड न्यू व्लॉग। नहीं है मुझ पे के मैं सुनूं सबकी बातें, पर मैं सुन लेता हूँ क्योंकि थोड़ा नरम दिल जो ठहरा। जाना तेरी यादें मुझे सोने ही नहीं देती, लेटे लेटे इस तो बिस्तर। भाई आज का ब्लॉग बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। कुछ सरप्राइज आने वाला है आप लोगों को भी। अच्छा, हमको सिखा रही तो है। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैर खैरियत से होंगे अपने घरों में। चैनल को सब्सक्राइब कर दिया? नहीं किया तो करो ना यार, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो ताकि आपको तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज का व्लॉग इस तरह है कि हमने जाना है गाड़ी परचेज़ करने। न्यू लेनी है या पता नहीं कौन सी लेनी है, वो आपको आगे आगे दिखे जाएगा। तो चलते हैं व्लॉग की तरफ ताकि वीडियो A few moments later. फाइनली भाई हम निकल चुके हैं गाड़ी लेने। तो अभी हमने कैश कुछ पकड़ लिया, सारा कुछ बैंक से निकलवाया है। तो वहाँ पे जाके शोरूम में देखते हैं कि कौन सी गाड़ी ले रही है और क्या उसका हिसाब किताब। तो वहाँ पे जाके मिलेंगे आपको। तो अभी रास्ते में मिलते हैं वहाँ पे। शोरूम आ गए हैं। इतनी यहाँ पे दो सिविक एक्स खड़ी हुई है, एक यारस और ये खड़ी हुई है, दूसरी रिबर्थ। अभी ये भी सिविक खड़ी हुई है। देखते हैं इसमें से कौन सी गाड़ी लेते हैं। मेरा तो ज़्यादा उम्मीद है कि सिविक एक्स ले ले, तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी इम्प्रूव हुई हुई है गाड़ी। 2019 की है। तो अभी पता लगेगा कि क्या सीन है। तो जल्दी से डॉक्यूमेंट्स क्लियर करते हैं, उसके बाद आपको बताते हैं कि गाड़ी कौन सी ले रहे हैं ताकि आपको ज़रा मज़ा सस्पेंस तक। तो चलते हैं अंदर, डॉक्यूमेंट्स क्लियर करते हैं और फिर गाड़ी एक पसंद आई है। अभी चेक कर रहे हैं उसको सारा, अभी स्टार्ट कर रहे हैं। वो उन्होंने स्टार्ट नहीं की हुई थी तो बैटरी डाउन है सारी। तो अभी फ्लाइट फॉर ही है बिल्कुल। चेक करके उसके बाद देखते हैं, अगर इसके डॉक्यूमेंट्स वगैरह हुए तो ये अभी बाय कर लेंगे। तो आपको ऐसे आहिस्ता मैं सब कुछ बताता रहूँगा, गाइड करता रहूँगा। तो फाइनली भाई साहब हमने गाड़ी खरीद ली है। अब आपको इंटीरियर से पता लग रहा होगा, आइडिया ले लो कि कौन सी गाड़ी खरीदी है। बाकी आप लोगों को घर जाके दिखाएंगे कि कौन सी गाड़ी खरीदी है। अभी तो इसमें फ्यूल नहीं है, बिल्कुल भी जीरो पे आया हुआ है। तो पेट्रोल पंप अभी कोई ढूंढ रहे हैं, तो पेट्रोल पंप मिलेगा तो उसके बाद पेट्रोल डलवाएंगे। फिर भाई मज़ा आ रहा है, शशके ले गए इतना है देखिए। तो घर जाके आपको गाड़ी का आ गए हैं, पेट्रोल डलवाते हैं, उसके बाद फिर निकलते हैं घर को। तो अभी चेक करनी है, बाकी ज़रा हम भी ज़रा चेक करेंगे ना, पता लगेगा। घर आए हैं 10 मिनट हुए हैं। तो मैंने अंदर गाड़ी खड़ी करवाई है। तो रेडी हो फिर गाड़ी देखने के लिए? अगर रेडी हो तो बताओ। तो चलो दिखाता हूँ मैं आपको अपनी गाड़ी। ये ली है हमने यारस, 2022 की इंपोर्ट है और 24 में रजिस्टर हुई हुई है। ये इस्लामाबाद का नंबर है। इंटीरियर वगैरह दिखाता हूँ सारा कुछ, स्टार्ट करके देखते हैं। खुल गई 0.5 पे, 5 पे ही है। चेक करते हैं ज़रा स्टार्ट करके। शशके भाई शशके। इंटीरियर माशाल्लाह हैवी है, लेकिन थोड़ा सा इसमें है कि सिटी से थोड़ा बहुत ही छोटी टाइप इंटीरियर है इसका। बाकी मज़े की है गाड़ी, माशाल्लाह माशाल्लाह कह देना भाई, नज़र लग जाती है शरीकों की। तो बाकी आपको आगे जाके देखते हैं कि क्या सीन है। अभी तो भी घर आए हैं, 10 मिनट हुए, बड़े थके थके। तो उसके बाद मिलते हैं। अभी के लिए अल्लाह। अभी आया हूँ मैं घर, गाड़ी वगैरह काम था कुछ वो करने गया हुआ था पापा के साथ। तो उधर मैं कैमरा नहीं खोल सकता था, इसलिए मैंने कैमरा नहीं वहाँ पे खोला। तो अभी भूख बड़ी शदीद लग रही है, तो जल्दी से कुछ मंगवाते हैं खाने के लिए। घर से पूछते हैं कि क्या बना। तो खाना खाते हैं, उसके बाद आपको एक मशहूर हस्ती से मिलवाता हूँ जो कि बड़ा हमारा अच्छा दोस्त भी है और एक फ़नकार। तो वो आता है, तो उससे पहले हम खाना खा लेते हैं, फिर उससे मिलेंगे, फिर आप लोगों को मिलवाएंगे। तो चलते हैं खाने। 2000 years later. खाना लग गया। खाने में है आज है दाल और साथ में रोटी और पानी। तो शुरू करते हैं खाना, देखते हैं कैसा टेस्ट है, उसके बाद
पता लगेगा। चलो जी, बिस्मिल्लाह। बेस्ट है, खाना खाते हैं उसके बाद मिलता हूँ। तो भाई सीन कुछ ऐसे है कि कल मैंने आप लोगों को बताया था कि एक सरप्राइज़ एंट्री आनी है, जो कि नहीं आ सकी क्योंकि उसका कोई मसला था, पता नहीं क्या सीन था उसका। तो अभी निकल गया है दिन, क्योंकि रात को मैं सो गया था, मुझे नींद बहुत आ रही थी, मैं उठ नहीं पाया। तो यहाँ व्लॉग को एंड करते हैं। अगर आप लोगों को पसंद है तो लाजमी सब्सक्राइब करना मत भूलना, वीडियो को पूरी वॉच करना और लाइक करना भी मत भूलना। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय बाय।